बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। सतगुरु महाराज की जय। सर्व सुंदर साथी की जय। रो तारतम का मौन जप करते हुए अपनी आत्मिक नजर को गुम्बद जी में लेकर जा रही है। दिल में इन भाव को लेते हुए कि मैं धाम धनी जी की अवना नार हूँ, मेरा नूरी स्वरूप है। तारतम का मौन जप करते हुए रूह खुद को देख रही है गुम्बद जी में साक्षात विराजी पिया प्राणनाथ जी के चरणों तले। उनके चरणों में रूह फेर फेर सिजदा कर रही है। पिया जी के स्वर्णिम सिंहासन, उनके नूरी श्रृंगार को रूह अपलक निरख रही है। पिया जी की अपरंपार मेहर, उनके लाड से रूह एक पल में ही खुद को देखती है चांदनी चौक में। श्री रंग महल की सन्मुख आए चांदनी चौक में। चांदनी चौक की अति सुंदर शोभा, अति सुंदर निस्बती सखियों का साथ, लाल हरी वृक्ष की जोत सिजदे में झुकते हुए उस चांदनी चौक में पसरी रेती, एक एक रेती हीरा मानिक मोती बन के झिलमिलाती हुई। रेती के एक एक कण में पिया जी का नूरी स्वरूप समाया हुआ। अमृत बन के सुंदर नजारे, नहरें, चबच्चों की अपरंपार शोभा, पशु पक्षी, उनकी कीड़ाएं, रोज सभी सखियों संग आगे बढ़ती है। मध्य आई रोज से सामने विशाल सीढ़ियां धाम की सुंदर नूरी विशालता ली। हम सब रूहें इन सीढ़ियों पे कदम धरती हैं। तो सीढ़ियों पर आई अति कोमल गिलम का एहसास, अति नरम सुगंधी लिए दोनों ओर कठेड़ों की झिल मिलाती जोत और प्रत्येक 5वीं सीढ़ी चांदों का साथ पाके बड़ी सीढ़ी के रूप नूरी स्वरूप सखियों के
नूर की सीढ़ियों पर चढ़ते हुए वस्त्रों की, आभूषणों की मीठी झनकार, एक एक सीढ़ी अति सुंदर शोभायमान होती हुई सीढ़ियां चढ़कर धाम दरवाजे के सन्मुख पहुंची। अलौकिक शोभा धाम दरवाजे की, नूरमयी दर्पण का किवाड़, उनमें झिलमिलाते अमृत बन के नजारे, सिंधिया रंग जड़ाव की अति सुंदर चौखट, हरित रंग की बेनी, द्वार स्वतः खुलते हुए मीठी संगीत स्वर लहरी की संग अपने वस्त्रों को समेटे रूह धाम दरवाजे की चौखट उलंघ कर धाम दरवाजे को पार कर रही है। अंग प्रत्यंग में उल्लास, पिया का लाड महसूस होता हुआ धाम दरवाजे को पार करते ही एक गली आगे 28 स्तंभ के चोर की अति सुंदर शोभा घेर कर आए रंगों नगों से झिलमिलाती थम, एक एक थम की अलौकिक शोभा, उनमें आई मेहराबों की अति सुंदर शोभा, तली किलम पर सुंदर बैठ के ऊपर चंद्रमा की सुंदर झलकार, पिया संग इन चौक में बैठना रूह को याद आता हुआ और यहाँ से नजर भीतर हुई तो 4 चौरस हवेलियों के आगे गोल हवेली मूल मिलावा में पिया जी के दर्शन होते हुए रूहें दौड़कर चौरस हवेली का पहला फिरावा पार करती है। हवेलियों की मंदिरों, चबूतरों, द्वारों की शोभा को देखते हुए रूह चौथी हवेली से जैसे ही बाहर निकलती है तो सामने एक अद्भुत शोभा, तंबू की एक हार सीधी दूसरी गुलाई में घूमती हुई आगे हमारा मूल मिलावा, हम रूहों का असल ठिकाना, जहां हमारे प्राण प्रियतम, हमारे प्राण वल्लभ, हमारे धाम दूल्हा श्री राज श्यामा जी नूरी कमल के फूल पर विराजे कंचन रंग सिंहासन पर विराजमान है। रूह दौड़कर आगे बढ़ती है। गोल हवेली के पूर्व दिशा में आए मुख्य द्वार से होती हुई थंबों की हार पार करती हुई ठीक मध्य आए
64 पहल चबूतरे पर चढ़ती है। वो दौड़कर पिया जी के चरणों तले घुटनों के बल बैठकर पिया जी के चरणों में सिजदा कर रही है। सामने कंचन रंग के अति सुंदर सिंहासन पर विराजी श्री राज श्यामा जी श्री राज जी का बायां चरण कमल नूर की चौकी पर और दायां बाई जांग के मूल में विराजमान है। रूह उनके चरणों तले अपने हाथ को रखती है तो पिया जी दूसरा चरण भी रूह के हाथ में दे देते हैं। रूह प्यारी अपने श्री राजी के नूरी दिव्य चरण कमलों में सिजदा कर रही है। उन चरण कमलों को फेर फेर चूम रही है। चरणों की सलों की नाजुकी रूह महसूस कर रही है। नखों का तेज, अंगूठे अंगुलियों की सलों की, लाख तली लाल एड़ियां, वो झांझरी घुंघरी कांबी कडला की सुंदर सी शोभा रूह अपलक निरख रही है। पिया जी के नूरी नूरी चरण कमलों की नूरानी शोभा को मेरे पिया जी मेरे शिवराज जी ने केसिया रंग की अति सुंदर जड़ाब युक्त इजार धारण की है और उनका नूरी श्वेत रंग का जामा गाढ़े अंग तक आया है। कमर में नीलो न पीलो बीज के रंग का पटका है और कंधे पर बड़ी प्यारी अदा सी पिछोड़ी अति सुंदर महीन पिछोड़ी आसमानी रंग में झलकार कर रही है। पिया जी की नूरी वस्त्राभूषण उनके अंग की ही शोभा है। इच्छा मात्र से पल पल में कई कोट स्वरूप धरते हैं। श्वेत जामे में सी झलकती इजार पिया जी के नाजुक हस्त कमल नखों का तेज नाजुक नाजुक उंगलियों में नाजुक सी अंगूठियां कलाई अंग में पहुंची कड़े की सुंदर शोभा
और बाजू में बाजू बंद और उनके हिलते फुंदन। पिया जी की हेड़ी पर विराजे नूरी शोभा लिए, हारों की अति सुंदर शोभा, दुगदुगी की अलौकिक शोभा, मुस्कुराते हुए इठलाते हुए ये हार कि पिया जी की छाती से जुड़कर बैठे हैं नूरी तेज और उन पर आता बिछोड़ी का दामन, सुंदर शोभा। मेरे धाम दुल्ला, मेरे शिवराजी, मेरे पिया का नूरानी मुखार बिंद, उनके लब, उनके गाल, उनकी नासिका, नासिका में आई बेसर, उनके नयन अंग, वो भ्रकटी, तिलक की सोनी शोभा, श्रवण अंग में आई कुंडल और शीश कमल पर आई सिंध्या रंग जड़ाव की अति सुंदर पाक, दुगदुगी कलंगी की शोभा। मेरे पिया जी का मुखार बिंद, हरवटी, अधूर, गाल, नासिका, नयन, श्रवण अंग, होठ, प्रगति, सब हंसते हुए मुस्कुराते हुए सदैव संकुल। और जब पिया बात करते हैं तो उनके दंतावली के सुंदर दर्शन, रूह अपलक अपने पिया के नूरी मुखमंडल की शोभा को निरख रही है। मेरे पिया, मेरे शिवराज जी, नख से शिख तक मेरे पिया जी का अलौकिक स्वरूप श्रृंगार। पिया जी प्रसन्न होते हुए रूह को प्रीत भरी नजरों से निरखते हुए, मेरे शिवराज जी, शिवराज जी के संग विराजमान, शिवराज जी के बाएं हाथ को और रूह के दाएं हाथ को श्यामा महारानी अपने दोनों चरण कमल नूर की चौकी पर रख बड़ी प्यारी अदा से सिंहासन पर विराजी है। रूह उनके दोनों चरण कमलों को अपने हाथों में ले सिजदा कर रही है। नखों की जोत, अंगुलियों की जोत, अंगुलियों में आई सुंदर बिछिए
अंगूठी में छल्ले, अनवट की सुंदर शोभा। झांझरी, घुंघरी, तांबी कटला की अलौकिक शोभा। कदम तली की सुंदर जोत, नीली लाई को चरनिया, सिंधिया रंग चढ़ाव की नूरमयी साड़ी, सुंदर नकाशी से युक्त श्याम रंग चढ़ाव की कंचुकी। श्यामा महारानी बड़ी प्यारी अदा से वस्त्र धारण किए हैं। उनके अंग की ही शोभा, ये नूरी वस्त्राभूषण, नूरमयी नक्काशी से सजे सजे साड़ी में से झलकती इजार कितनी सोहनी लग रही है। कमर में नाजुक सी कमर बंद, गोरी गोरी कमर पर विराजी। श्यामा महारानी जी की नाजुक हस्त कमल, सुंदर जोत लिए, अंगूठियों की शोभा, आरसी की शोभा, जिनमें श्यामा महारानी संपूर्ण श्रृंगार निरख रही है। पहुंची नव घड़ी, नव चूड़, कोने से ऊपर कंकनी और बाजू में बाजूबंद की शोभा। नाजुक नाजुक हस्त कमल मेरी श्यामा महारानी की। श्यामा महारानी जी की कंठ से जुड़कर बैठी कंठसरी, रानी हार और 5 हारों की सुंदर शोभा, दुगदुगी की सुंदर शोभा और हारों के ऊपर से आता साड़ी का पल्लू, नूरमयी शोभा। साड़ी में से दीदार होता हुआ श्यामा महारानी जी का मुखार बिंद, रूहों पर सदैव संकुल, मुस्कुराते लब, दंतावली के दर्शन, मुस्कुराती नासिका, उनमें आई मुरली और रूहों पर इश्क भरी नजर डालते उनके नयन। माथे पर लाल रंग की बिंदिया, बेंदे की शोभा, शीश कमल पर राखड़ी, बालों को बांधने के लिए आई पट्टी का, नीलवट से ली राखड़ी सुंदर लाल मांग भरी।
उन पर पानरी की शोभा, उस श्रवण अंग में पानरी और झाली की शोभा, उन झालों की झलकार श्यामा जी के कालों पर पड़ती हुई, और हमारी श्यामा महारानी कितनी प्यारी अदा से साड़ी का पल्लू लेती है कि राखड़ी के ऊपर से होता हुआ, श्रवण अंग से होता हुआ, हारों से होता हुआ सुंदर प्रतीत हो रहा है। और पीठ पर लहराती उनकी ज्योति, कंचुकी के बल, हारों के फंदन, और मेरी श्यामा महारानी जी की पीठ का दीदार, नाजुक नाजुक, अति सुंदर। नख से शिख तक श्यामा महारानी जी का स्वरूप श्रृंगार, युगल पिया जी का स्वरूप श्रृंगार, अति सुंदर अलौकिक छब मेरी युगल पिया की जो दिल में बसा रही है। अपलक मेरे शिवराज श्यामा जी, शिवराज जी अब दिखलाते हैं रूप को, सिंहासन की नूरी शोभा, हजार पाखड़ी के कमल के फूल पर विराजा, 6 पाए, 6 डांडे, एक एक डांडे में 10-10 रंग महकते हुए, एक गादी, 2 चाकली, 5 तकिए, दोनों स्वरूपों के ऊपर सुंदर छत, 6 कलश 6 डांडों पर और 2 कलश दोनों स्वरूपों पर, अति सुंदर शोभा सिंहासन की, मेरे पिया जी का सिंहासन, अति सुखदाई, सुंदर। और पिया जी के चरणों तले विराजी हम सब सखियां, चबूतरे की किनार पर थंबों की सुंदर शोभा, रंगों नगों से झिल मिलाते एक एक थंब की अलौकिक शोभा, घेर कर आए मंदिरों की नूरी ज्योत, मूल मिलावी की अलौकिक शोभा। अब हम सब रूहें शिवराज श्यामा जी के संग, पिया संग चलते हैं श्रीरंग महल की पश्चिम दिशा में, नूरबाग के भी पश्चिम दिशा में, अनवन में। मूल मिलावी की इन हवेली से होते हुए, चौरस हवेलियों से होते हुए, आगे 28 स्तंभ का चौक, मुख्य द्वार से बाहर आकर उन विशाल चौक में आते हैं और सामने पिया जी के दिल में लेते ही नूरमयी सुखपाल हाजिर, शिवराज श्यामा जी और हम सब सखियां सुखपालों पर विराजमान होते हैं।
और पिया जी के आशिक सुखपाल उड़ान भरती है अनवन की ओर। चांदनी चौक में आके ऊंचाई लेते हुए रंग महल की चांदनी के ऊपर से चांदनी के दर्शन कराते हुए चांदनी पार्क के आगे फूल बाग की सुंदर चांदनी, चारों कोनों में उछलती जय बच्ची, उनके दर्शन करते हुए सुखपाल उतरते हैं अनवन में। अति सुंदर शोभा अनवन की। फूल बाग नूर बाग के समान ही आड़ी खड़ी विशाल नहरों के मध्य बगीचों की सुंदर शोभा। एक एक बगीचे में छोटी नहरें आने से 16 बगीचे बनते हुए और इनमें बेशुमार अन्न, शाक, मेवा, तरकारी के वृक्ष लगे हैं। अनवन में सखियों संग, पिया संग रमन करने की अपार सुख, मेवों की अपरंपार सुगंधी, सखियों संग इन अनवन में विलास करना। चबच्चों की सुंदर शोभा, उन चबच्चों से मोतियों के समान उछलती जल की धाराएं, पशु पक्षियों संग मस्तियां करना। नूर बाग के पश्चिम में शोभायमान ये अनवन, नूर बाग की आखिरी नहर और अनवन की पहली नहर एक ही है, मानो वाहिदत की लीला में हो। नहरों के किनारे पाल पर सुंदर बैठ के, छोटी नहरों पर सुंदर बैठ के और चबच्चों पर आई त्योरियों की सुंदर शोभा। और इन अनवन से बड़ों वन के वृक्षों की 5 हारें जब निकलती हैं, 5 फूंक छठी चांदनी, उनकी मेहराबों में हिंडोलों के सुख, अपार सुख अनवन के। बड़ों वन की निकलती वृक्षों की हारें नूरी जवेरों से झिलमिलाती हुई अनवन के दक्षिण में कुंज निकुंज वनों की अपरंपार शोभा और उत्तर में बड़ों वन के सुंदर नजारे और पश्चिम में तो धूप दलीचा की अलौकिक शोभा। अब रूह पिया संग धूप दलीचे में चलती है
दूर दुलीचा की अलौकिक शोभा में फूल बाग, नूर बाग, अनवन के माफक ही 10 बड़े बगीचों की 10 हारें, नहरों की अपरंपार शोभा, रोसों की अपरंपार शोभा, मध्य फुलवाड़ी, दाएं बाएं नगों की सुंदर जो, और एक एक बड़े बगीचे में आड़ी खड़ी नहरें आने से 16 बगीचे और 9 बच्चों की शोभा। एक एक बगीचे में नूरी धूप, सुंदर रंग बिरंगी धूप खिली खिली, और चारों कोनों की बच्चों पर सुंदर ड्यूरियों की शोभा। धूप दलीचे की सुंदर शोभा। इन धूप में पिया सब मस्तियां करना, पशु पक्षियों की अटखेलियां, सुंदर बैठ के इन धूप में अति कोमल नरम धूप दुलीचा की समान सुंदर शोभायमान होती हुई, नहरें चबच्चों की अपरंपार शोभा देहरियों पर आई सुंदर बैठ के, और इन नूरी धूप पर बैठना पिया संग, सखियों संग, और इन समय आरोगण की सुंदर लीला। सखियां दौड़ दौड़ के अनवन से मेवे फल लेकर आती हुई, पिया जी सुंदर फूलों के सिंहासन पर श्यामा जी संग विराजी है, घेर कर सखियां भी विराजती है, और दौड़ दौड़ कर सेवा में तत्पर सखियां बड़े प्यार से थाल के थाल लेकर आती हुई, और पिया जी के सन्मुख, पिया जी ये लीजिए ना, ये तो बहुत ही सरस है, बहुत ही स्वादिष्ट है। बड़े प्यार से पिया जी के मुख में मेवे डालना, श्यामा महारानी जी के मुख में मेवे डालना। श्यामा जी आरोग्य ना, पिया जी आरोग्य ना। सखियां भी एक दूसरे को प्रेम से भोजन करवाती हुई इन समय के उल्लास को रूह ही महसूस कर सकती है। पिया संग आरोगने के अपरंपार सुख, धूप दुलीचा के उन सुंदर समा में नहरें चबच्चों के मध्य पशु पक्षी उमड़ते हुए, वह भी सेवा में तत्पर। इस समय कोई नृत्य करके तो कोई गायन करके ध्वनि को रिझाते हुए आरोगण की प्यारी सी लीला। सुंदर लीला की सुख ली। पिया जी अब ले चलते हैं। धूप दुलीचा से पश्चिम की चौगान में रंग बिरंगी रेती के मैदान, दूर दूर तक रेती का मैदान, और उन रेती के मैदान में पिया संग असवारी करना, कभी हाथी पर, कभी घोड़ों पर, कभी चीतों पर,
होड़ बांध के पिया संग असवारी करना, और कभी पिया जी को असवारी करते देख सुख लेना, और कभी घोड़ों पर असवारी करना, घोड़े पर भी राखते हैं उनके संग आसमान की ऊंचाइयों में झूमना, अपार सुख इन पश्चिम के चौगान की। जब पिया संग इन पश्चिम के चौगान में आए तो पशु पक्षी उमड़ पड़े इन पश्चिम की चौगान में। हाथी तो देखिए, कोई बहुत बड़े, कोई बहुत छोटे, कोई एक रंग के, कोई दो रंग के। उन जिराफ की शोभा, उन चीतों की शोभा, कैसे तरह तरह की कलाबाजियां कर धनी को रिझाते हुए। बेशुमार पक्षी भी उड़ान भरकर इन समय इन लीला में शामिल होते हुए। और जब पिया संग असवारी करते हैं, उन समय उड़ती नूरी रेती, उन रेती के कण कैसे रूह के अंग पर लगते ही आभूषण बनकर, फूल बनकर मुस्कुरा उठते हैं। आसमान की ओर नजर करी तो आसमान में भी इन्हीं लीला का प्रतिबिंब। ऐसा लगता है कि मानो आसमान में भी यही लीला हो रही है। कभी प्रेममयी लड़ाइयां करके ये पशु धनी को रिझाते हुए, कभी उड़ान भरकर उन्हें रिझाते हुए, कभी वाद्य यंत्र बजाकर। बेहद ही प्यारी शोभा पश्चिम की चौगान की बेहद ही विशालता लिए उत्तर दिशा में बड़ो वन, पूरब में दूब दलीचा, कुंजवन के नजारे, और पश्चिम में घेर कर जाती जवेरों की नहरों की सुंदर शोभा। अपार सुख दिए आज पिया ने उनके श्रृंगार के, अनवन के, दूब दलीचा के, पश्चिम की चौगान की इन सुखों को दिल में लिए। रूह खुद को देख रही है गुम्बद जी में। हकी स्वरूप शिर प्राणनाथ जी उनके चरणों तले, पिया जी के चरणों तले रूह उनके नूरी स्वरूप श्रृंगार को अपलक निरख रही है। अपलक मेरे पिया जी, मेरे शिवराज श्यामा जी।
इन पांव तले पड़ी रहूं, धनी नजर खोलो बातों में। पल न वालो निरखो नेत्री, मेरे जीव के यही जीवन, मेरे जीव के यही जीवन। प्रणाम जी सुंदर साथ जी, प्रणाम जी।